सो गाइस पहले आप ये इंस्टाग्राम की वीडियो देखो, उसके बाद इसके फनी कमेंट्स पढ़ेंगे। लेट्स गो। चलो आज लंबी लंबी फेंकते हैं। आज ना मैंने रात को मच्छर से हाथ मिलाया, तुमने क्या किया कमेंट करके बताओ। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने तेरी ली, आज मैंने मच्छर से मुठ मरवाया। कल रात मेरे साथ 4 रशियन थी। मैंने मियां खलीफा से शादी कर ली। मैंने मच्छर को कॉन्डम पहनते हुए देखा।